जय जिनेंद्र, वेलकम टू एनएस लर्निंग। पिछले वीडियो में आपको पता चल ही गया था कि एग्ज़ाम जुलाई में होने वाले हैं। लगभग 1 महीने का समय आप लोगों के पास शेष है। फिर भी अभी तक भी स्टूडेंट्स के मन में बहुत सारे डाउट्स हैं, जैसे कि सिलेबस में क्या होगा, सैलरी क्या होगी, काम क्या होगा, और SUWB क्या है, KVSS में क्या काम करना पड़ता है। टाइपिंग टेस्ट के बारे में लोगों ने पूछा है कि स्पीड क्या होगी, टाइपिंग टेस्ट एग्ज़ाम से पहले होंगे या एग्ज़ाम के बाद में होंगे, कब होगा, ये सारी चीज़ें। अच्छा, बोनस मार्क्स की भी यहाँ पे बात हुई है। बोनस मार्क्स के बारे में भी कई स्टूडेंट्स ने पूछा है। ठीक है, तो क्वेश्चन पैटर्न, मैथ सिलेबस, ये सारा कुछ देखते हैं हम वीडियो में। वीडियो को अंत तक जरूर देखिए ताकि सारे डाउट्स क्लियर हो जाएं और आप मन लगाकर अच्छे से तैयारी कर सकें। तो चलिए शुरू करते हैं। एग्ज़ाम के पेपर पैटर्न के साथ शुरुआत करते हैं। पेपर में जीके आएगी, राजस्थान जीके, मैथ्स और राजस्थान सहकारी सोसाइटी के एक्ट एंड रूल्स होंगे। पेपर कुल 100 अंकों का होगा। 100 क्वेश्चन ही यहाँ पर होंगे। समय अवधि 2 घंटे यानी कि 120 मिनट होंगी। नेगेटिव मार्किंग, नकारात्मक अंकन नहीं होगा। सब्जेक्ट होंगे यहाँ पर मैथ्स के 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स के होंगे और इसका डिटेल में सिलेबस हम आगे देखने वाले हैं इसी वीडियो में। राजस्थान जीके से 40 क्वेश्चन हैं 40 मार्क्स के, और कोऑपरेटिव के 20 क्वेश्चंस 20 मार्क्स के। इसकी क्लासेस यहाँ पर ऑलरेडी चल रही हैं। तो आप सभी को पता चल ही गया है कि टोटल 100 क्वेश्चन होंगे 100 मार्क्स के और 120 मिनट्स होंगे। नेगेटिव मार्किंग होगी ही नहीं। अब डिस्कस कर लेते हैं आपकी सैलरी के बारे में। सपोज आप सेलेक्ट हो जाते हैं, ठीक है, सपोज कि आप मान के चलिए कि आप लोग सब सेलेक्टेड हैं, ओके। तो अब यहाँ पे जो सैलरी है, प्रोबेशन पीरियड रहता है 2 साल के लिए। तो प्रोबेशन पीरियड में जो सैलरी होती है वो है आपके 12,000 रुपये लगभग, ठीक है। 12,000 के बाद नेक्स्ट जब प्रोबेशन पीरियड ख़त्म होता है तो लगभग आपकी सैलरी हो जाती है यहाँ पर 25,000 रुपये। अब लेकिन यहाँ पे आपको सैलरी की बात नहीं करनी चाहिए, क्योंकि आप यहाँ तक ही लिमिटेड नहीं रहेंगे। इसके अलावा भी आप काफ़ी कुछ यहाँ से कमा सकते हैं। पुलिस की जॉब और पटवारी की जॉब के बारे में तो आपने सुना ही होगा, ठीक है। आप सब अपने आप में इंटेलिजेंट हैं, समझ गए होंगे। तो जब आपकी जॉब लग जाएगी तो आप खुद फील करोगे कि हाँ, ये आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल जॉब है। अब बात कर लेते हैं KVSS के बारे में। देखिए, KVSS से पहले आपने GSS का नाम सुना होगा, जो कि क्या होती है, ग्रामीण सहकारी सोसाइटी। तो यहाँ पे क्या होता है, जो ग्रामीण एरिया होता है वहीं पर ये GSS काम करती है और इनका मुख्य काम क्या होता है, लोन देने का, ठीक है। लोनिंग का काम यहाँ पे मेन रहता है, जो भी बैंकिंग वर्क होता है ये सब। उसके बाद आती है KVSS। KVSS में K का मतलब होता है क्रय और V का मतलब होता है विक्रय। तो नाम से ज्ञात हो चुका है कि यहाँ पर वर्क होता है खरीदने का और बेचने का। तो यहाँ पर राशन का सामान हो गया, जिसमें दाल की बात कर लेते हैं, चावल, गेहूँ, जो भी बेसिक चीज़ें होती है राशन की, वो सारी चीज़ें, चना, तेल इत्यादि, इन सब चीज़ों की यहाँ पे खरीदी भी होती है और बेचा भी जाता है। तो यदि एक्सटर्नल मार्केट नहीं हो, जो बाहरी मार्केट होती है, जो नॉर्मल शॉप होती है, अगर वो नहीं भी हो तो भी सरकार या सोसाइटियाँ इस तरीके से व्यवस्थित होती है कि सभी तक राशन पानी तो एटलीस्ट पहुंच जाए। तो जैसे कि कोई विपदा की स्थिति हो गई, कोई बाढ़ की स्थिति हो गई, इन सब में भी ये जो KVSS होती है वो बराबर काम करती है और समाज को पूरा योगदान देती है। SUWB ये होते हैं होलसेल भंडार। होलसेल भंडारों में क्या होता है, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ माल को बेचा जाता है। क्या काम होता है यहाँ पे, जो भी सामान होता है उसे बेचने का कार्य किया जाता है। जैसे आप सभी हॉस्पिटल गए होंगे, ठीक है, हॉस्पिटल गए तो वहाँ पर एक मेडिकल स्टोर होता है जहाँ पर क्या होता है, दवाइयाँ मुफ्त में दी जाती हैं। तो ये दवाइयाँ कहाँ से अरेंज होती हैं, इन्हीं होलसेल भंडारों से अरेंज होती है। साथ ही आपने देखा होगा कि कोरोना टाइम पर समय समय पर जो राशन पहुंचाया जा रहा था लोगों को, जिन लोगों के पास खाने का सामान नहीं था, तो घरों घरों तक जो सरकार है वो इन सोसाइटियों के माध्यम से क्या कर रही थी, लोगों तक खाना, दाना पानी, राशन का सामान पहुंचा रही थी। तो यहाँ पर जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा तो आपको 2 अपॉर्चुनिटीज़ मिलेगी। KVSS की अपॉर्चुनिटी मिलेगी, ठीक है, और एक मिलेगी SUWB की। तो आपको
अच्छा प्रॉफिट के लिए जाना चाहिए KVSS में, ये मेरा सजेशन आपको रहेगा। कुछ लोग ये भी जानना चाहते हैं कि इसमें ट्रांसफ़र हो सकता है या नहीं, तो ये जॉब बता देते हैं ट्रांसफरेबल है। अगर आपने किसी और डिस्ट्रिक्ट से फॉर्म भरा है तो भी आप अपने होम टाउन में भी ट्रांसफ़र करवा सकते हैं। और इस वीडियो को जो गर्ल्स देख रही हैं उनको बता दूं कि गर्ल्स को तो यहाँ पे स्पेशली बहुत अच्छे से तैयारी करनी चाहिए इस वैकेंसी के लिए, क्योंकि उनके लिए अलग से यहाँ पर सीटों का रिजर्वेशन तो है ही, तो अलग से आपको बेनिफिट मिल जाएगा। तो गर्ल्स के लिए यहाँ पर बहुत ही अच्छा मौका है, क्योंकि बहुत ही कम लोगों को यहाँ पे कोऑपरेटिव सोसाइटी के बारे में पता होता है। आप लोग देख सकते हैं अपने मैथमेटिक्स का सिलेबस। उसके बाद हम बात करेंगे बोनस मार्क्स की, टाइपिंग टेस्ट, स्पीड आदि के बारे में बात करेंगे। तो जैसे कि बात हो रही है यहाँ पर सिंपल इंटरेस्ट की, कंपाउंड इंटरेस्ट की, ठीक है, एक दो क्वेश्चंस तो यहाँ से आएंगे। टाइम एंड डिस्टेंस की बात हो रही है, समय और दूरी की। इसी तरीके से नंबर सिस्टम बहुत ही बेसिक टॉपिक है, यहाँ से अच्छे खासे क्वेश्चंस आपके आएंगे। टाइम एंड वर्क ये टॉपिक है इसमें। सिंप्लीफिकेशन की बात हो रही है यहाँ पर, सिंप्लीफिकेशन से भी अच्छे क्वेश्चंस यहाँ पर आएंगे। तो ये जो क्वेश्चंस हैं, ये जो टॉपिक है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, क्योंकि ज़्यादा नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। फिर आता है डेसिमल फ्रैक्शन, यूनिटरी मेथड। यूनिटरी मेथड में आप लोग समझते होंगे एक एक नियम जो होता है, ठीक है, चूंकि इसलिए वाले जो सवाल होते हैं। इसी तरीके से बात आती है परसेंटेज की, तो ये भी आपका एग्जाम की दृष्टि से एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। रेशियो एंड प्रोपोर्शन ये वाले जो कंसेप्ट हैं और एवरेज वाला जो कंसेप्ट है, ये किसके अंदर ज़्यादा देखने को मिलेंगे आपको? डेटा इंटरप्रिटेशन में। साथ ही स्क्वायर एंड क्यूब रूट एंड स्क्वायर क्यूब से काफ़ी सारे सवाल यहाँ से भी आते हैं, जो कि किस में मिलेंगे आपको? सिंप्लीफिकेशन में। फिर आता है प्रॉब्लम्स ऑन एजेस, आयु पर आधारित जो होते हैं। पार्टनरशिप की बात होती है। मेंशुरेशन 2D एंड 3D से रिलेटेड क्वेश्चन यहाँ पर आएंगे। अलजेब्रा, बीज गणित के भी यहाँ पर क्वेश्चन आएंगे। तो सब फॉर्मूला जो है आप लोग एटलीस्ट अच्छे से रट के यहाँ पर जाना, ठीक है। डेटा इंटरप्रिटेशन काफ़ी सारे सवाल आएंगे, ये भी यहाँ का वन ऑफ द मोस्ट टॉपिक रहेगा। साथ ही HCF और LCM। तो आपको बेसिक अरिथमेटिक तो कंप्लीट करके ही जानी है। मैथ्स में आपको सारे सवाल करके आने हैं, साम दाम दंड भेद सारे तरीके लगा देना आपने, ठीक है। अगर क्वेश्चन डायरेक्ट नहीं हो रहा है तो ऑप्शन से करिए, ठीक है। ऑप्शन से नहीं हो रहे हैं तो ऑप्शन को एलिमिनेट करिए, इकाई नियम से करिए, कोई सा भी आपका तरीका लगाइए आप, लेकिन क्वेश्चन को आपको जरूर वहाँ पर करके आना है। और यहाँ पर किसी भी क्वेश्चन में आपको स्टक नहीं होना है। पहले जो क्वेश्चन आपको आ रहे होंगे जल्दी से वो क्वेश्चंस आपको कर लेने हैं, और लास्ट में फिर से नज़र डालिएगा उन क्वेश्चंस पर जो क्वेश्चन आपने वापस देखने के लिए छोड़े हैं। तो जो एक ही बार में आपको देखते से क्वेश्चन आ रहे होंगे उन क्वेश्चन को आप पहले करिएगा, ओके। एक वैकेंसी है इसमें टाइपिस्ट। तो जो टाइपिस्ट के लिए जिन्होंने पर्टिकुलर फॉर्म भरा है उनको बता देते हैं कि इंग्लिश में स्पीड होनी चाहिए 30 WPM, 30 वर्ड्स पर मिनट, और हिंदी में स्पीड होनी चाहिए 25 वर्ड्स पर मिनट। दोनों में ही आपके टेस्ट होंगे, लेकिन वो आपका एग्ज़ाम में सिलेक्शन होने के बाद में होंगे। और सिलेक्शन के बाद जो 2 साल का प्रोबेशन पीरियड रहेगा, उस प्रोबेशन पीरियड के दौरान आपका ये टेस्ट होगा। साथ ही अगर इसमें आप क्लियर नहीं कर पाते हैं तो 1 साल का प्रोबेशन आपका और एक्सटेंड हो जाएगा। तो ये जो 1 साल का और एक्सटेंड हो जाएगा, इसमें फिर से आपकी एक बार जांच की जाएगी। तो हो सके आप लोग अपनी एग्ज़ाम के बाद में इसकी तैयारी भी रेगुलर रखिएगा टाइपिंग करने की, ओके। सो आज का मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक बोनस मार्क्स, किस तरीके से आपके मार्क्स यहाँ पर बढ़ाए जा सकते हैं। तो आपको बता देते हैं कि 10 मार्क्स तक की यहाँ पर लिमिटेशन है। ये जो परसेंटेज है वो किसका है? टोटल जो मार्क्स हैं, तो पेपर का जो टोटल मार्क्स है वो 100 है, तो 10% यानी कितने हो गए? 10 मार्क्स। देखिए, जो एम्प्लॉई ऑलरेडी यहाँ पर काम कर रहे हैं SUWB KVSS में, ऐसे कर्मचारी जो संविदा पर काम कर रहे हैं, ठीक है, तो वो क्या होने चाहेंगे? परमानेंट होना चाहेंगे, तो वो लोग भी यहाँ पर एग्ज़ाम देंगे। तो जितने सालों का उनको एक्सपीरियंस है उतने सालों का उनका एक एक नंबर काउंट होता जाएगा। तो सपोज़ यहाँ पर किसी को 4 सालों का एक्सपीरियंस है, तो उसके कितने नंबर एक्स्ट्रा ऐड हो जाएंगे? 4 नंबर एक्स्ट्रा ऐड हो जाएंगे। और कहाँ तक ऐड हो सकते हैं? इसकी लास्ट लिमिट है 10 नंबर तक, यानी कि मैक्सिमम आपको 10 मार्क्स तक
टोटल जो है टोटल मार्क्स में बढ़ सकते हैं। 10 नंबर आपको बोनस मार्क्स के रूप में अधिकतम यहाँ पर मिल सकते हैं। किसको? जो लोग ऑलरेडी यहाँ पर काम कर रहे हैं, तो आपके बतौर एक्सपीरियंस के रूप में ये बोनस मार्क्स यहाँ पर दिए जाएंगे। और सपोज़ यदि किसी के 90 मार्क्स आ जाते हैं जो एक्सपीरियंस पर्सन है और उसको 10 सालों का और नॉलेज है या फिर 11 सालों का नॉलेज हो गया, तो 90 + 11 कितने हो जाएंगे? 101 हो जाएगा। लेकिन ये जो 1 मार्क है ये काउंट यहाँ पर नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या काउंट होगा? 90 + 10 ही काउंट होगा, यानी कि 100, ठीक है। इससे ज़्यादा तो हो नहीं सकते हैं, तो 100 से ज़्यादा मार्क्स यहाँ पर नहीं होंगे। क्वेश्चन पैटर्न, द क्वेश्चन पेपर शैल बी ऑफ ऑब्जेक्टिव टाइप। सभी को पता ही है कि यहाँ पर कितने ऑप्शंस मिलेंगे? 1 2 3 4 5 ऑप्शंस आपको मिलेंगे, जिसमें से एक आपका राइट आंसर होगा। सो थैंक यू। तो ये सारी जानकारी आप लोगों के लिए पर्याप्त होगी। अब आप तैयारी पर ध्यान दें, जोरों शोरों से आपकी तैयारी स्टार्ट कर लें, और ये जो खास इन्फॉर्मेशन मैंने आप सभी लोगों के साथ शेयर की है, ये आगे तक भी सभी लोगों तक पहुंचाएं।